पहले अपना रैंक देखो फिर बात करना, ठीक है? अबे इसकी बहन की। अबे नूर, तेरे पास दूसरा लड़की नहीं है क्या? ये तो बोला यार। अबे साले रुक जा, देखता हूँ कोई है क्या। हेलो मनी, इसका एक वीडियो बनाने का था, बनवा दोगे? हाँ बताओ, कैसी वीडियो? अरे एक गाना सुनाओ और नाचने वाला इमोट दिखाओ। अभी चल निकल, मुझे एड़ी गैडी नाचने वाली समझ रखा है क्या? मेरे को तो लग रहा था तू 6000 वाली है। वैसे तेरे पास 6000 की भी औकात है भी। अरे मेरा औकात इतना है ना कि तुम दोनों के जैसे 10 आ जाएंगे। अबे तू जानता भी है मेरी क्या औकात है? हाँ, मेरे को बताया कि तेरा औकात R से चालू होता है और D से खत्म होता है।